दोस्तों किसी बच्चे को या फिर बड़े को सूखी खांसी हो रही है, बहुत ज्यादा वो परेशान हो चुके हैं खांसते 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 कई लोगों के सीने में दर्द भी होने लगता है। तो ऐसे में आपको परेशान नहीं होना है, सिर्फ एक सिरप लेके आना है, उसका नाम है आस्थाकाइन डीएक्स सिरप। आस्थाकाइन डीएक्स सिरप अगर बच्चों को देना चाहते हो तो जिन बच्चों की उम्र 5 साल से 12 साल के बीच है उनको आप 3 से 5 ml सुबह, 3 से 5 ml दोपहर में और 3 से 5 ml रात को सोने से पहले, तीनों टाइम दीजिए, खांसी ठीक हो जाएगी। और अगर किसी बड़े को प्रॉब्लम है तो उन लोगों को ये 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर में, 10 ml रात को खाना खाने के बाद देना है। इस तरीके से आप बड़ों की भी खांसी से ठीक कर सकते हो। धन्यवाद।